वेलकम स्टूडेंट्स समस्त को इंग्लिश क्लासरूम चैनल रे बहुत बहुत स्वागत। पिला माने आमे आज इंग्लिश अल्फाबेट रे थिबा लेटर्स गुड़िकर नेम आउ तार साउंड गुड़िक विषय रे जानिबा। ए लेटर्स गुड़िकर नेम कौन आउ साउंड कौन संपूर्ण भाव रे आम पई नुआ। यार नेम कौन आमे समस्ते छोट बेलू ए बी सी डी पढ़िचे, ताले नेम कौन आउ साउंड कौन अलगा किछि की ना पिला माने नेम आमे जेते बेले ए को ए बोली उच्चारण करू सेते बेले ए होची लेटर्स रो नेम, किंतु जेते बेले आमे ताको पढ़िला बेले आ जेमिति एप्पल एप्पल को आमे एप्पल बोली पढ़ू नहीं, आमे ताको पढ़ू एप्पल। तो आ ए रो साउंड जो आसुची आ एटा होची ए लेटर रो साउंड। सेमिति आमे ए रु जेड पर्यंत जो लेटर्स गुड़िक अच्छी तार साउंड्स ता सहित एग्जाम्पल गुड़िक मध्य देखिबा। तो देखिबा आसंतु स्टार्ट करिबा। ए इज फॉर आ एप्पल। बी इज फॉर ब bat. C is for cup. D is for dog. E is for elephant. F is for fan. Z is for gun. H is for hen. I is for ink pot. J is for jog. K is for kite. L is for lion. M is for mango. N is for snake. O is for onion. P is for pink. Q letter एका आसे नहीं बा एका केते बेले उच्चारण हुए नहीं। क्यू यू सहित मिसी को साउंड बाहर करे। क्वीन। आर इज फॉर rat. S is for sun. T is for tap. U is for umbrella. V is for van. W is for win. X is for box. Y is for yes. Z is for zoo. तो पिला माने जिते बेले आमे लेटर्स रो साउंड गुड़िक जानिबा सेते बेले हमको पढ़िबा को आ लेखिबा को मध्य बहुत सहज हबो। पिला माने तुमे ए भली वीडियो बा इंग्लिश रे किपरि सहज भाबरे आमे पढ़ि परिबा, नुवा सेंटेंस गुड़िक लिखि परिबा एवं पढ़ि परिबा ए सब जानिबा पई चाहुतिले चैनल सहित जोड़ी होकि रुहंतु। समस्त को पूरा वीडियोटी देखि दिबारो बहुत बहुत धन्यवाद।